यार ये चेक कर लो यहाँ का सीन क्या हाल हो रखा है बाइक का। तो अभी चलो अंदर के थोड़ा कैश काउंटर कंप्लीट करके चलते हैं बाइक लेने वापस हम लोग। हाँ तो भाई क्या हाल चाल सबके भाइयों के। तो यार आज मैं आ गया तुम्हारा भाई दोबारा वापस बाइक लेने के लिए। एंड आप सब लोग सोचोगे पैदल पैदल, नहीं यार भैया भाभी साथ में एक बार देखते हैं, लो दिखाते हैं आप लोगों को, भी देख लो। ये रहा बजाज का शोरूम, हम वापस आ चुके हैं भाई के पास। एंड ये रहा गाइस भैया एंड भाभी मेरी, एंड ये रही हमारी प्यारी स्कूटी गाइस, ये खड़ी है हमारी बाइक। देखते हैं बाइक में क्या क्या काम करा भाई ने अभी एक सेकंड के लिए। पूरा पैनल तोड़ चुके हैं इसका यार यहाँ पर, तो कोई नहीं गाइस जल्दी ठीक करवाते, हो चुका है ठीक बट बाइक का। अरे कहना क्या चाहते हो। तो अभी चलो अंदर के थोड़ा कैश काउंटर कंप्लीट करके चलते हैं बाइक लेने वापस हम लोग अपनी। एंड भाई स्कूटी नहीं लग रही है क्या, स्कूटी नहीं लग रही। पैनल तो सारा तोड़ दिया उन्होंने। ये देखो भाभी कुछ कह रहे थे, बोल दोबारा बोलना, नहीं बोलना बोलो। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। हाँ चलो चलो गाड़ी करा रही। तो चलो गाइस चल रहे हैं भाई अपनी बाइक को वापस लेने के लिए इनसे भाइयों से। तो चलो अंदर घुसते हैं यहाँ से, देखते हैं कैश काउंटर से कुछ होगा यहाँ पे, कैश काउंटर से कुछ करेंगे। तो चलो देख ले बाइक, देख ले एक बार सामने का स्क्रीन देख लो। हाँ पहले कैश काउंटर कंप्लीट तो खुद दिखाएगा ना, चाबी देगा ना बाइक क्यों। तो चलो भाई साहब अंदर हम लोग बाइक ले लेते हैं वापस अपनी हम लोग वापस भैया से। तो यार ये चेक कर लो यहाँ का सीन क्या हाल हो रखा है बाइक का। ठीक है भैया थैंक यू। रैप फट चुकी है पूरी इसकी यहाँ की। एंड इसका हम लोग थमले ले लेते हैं एक। अब चलते हैं गाइस यहाँ से कहीं और पेंटागन मॉल साइड। तो हम लोग आ गए हैं यहाँ पे इस टाइम पर, बाहर मौसम हो रहा बहुत ज़्यादा सुहाना। एंड भाभी को खाना था खाना। एंड हम लोग आए गाइस अभी पेंटागन मॉल। एंड हम दोनों की बात भैया की बाइक, स्कूटी मेरी बाइक दोनों पार्क हो चुकी हैं यहाँ पे। एंड एक बार सामने का चेक करो लो। तो भैया भाभी जा रहे हैं सामने सामने। एंड अभी हम लोग यहाँ से चलते हैं मूवी की ओर, हम लोगों को मूवी देखना है क्योंकि। तो चलो चलते हैं मूवी की ओर। काका कथा जी मरना क्यों चाहती है। ब्रेकअप हो गया। सिंगिंग कैरियर का कुछ हो नहीं रहा है और किंजल की शादी फिक्स हो गई है, तो बस। पागल हो गए आप। गुड मॉर्निंग। हम लोग यहाँ से पॉपकॉर्न वगैरह खा पी के निकल चुके हैं गाइस। एंड आज हमारी मूवी चल रही है प्रेम कथा, सत्यमेव की कथा। तो अभी मन्नू भैया और सामने भाभी दोनों जा रहे हैं। एंड हमारा मूवी का नाम है, आप लोगों ने देख ही चुके हैं, हम लोग मूवी का नाम है। एंड हमारा एंटर पॉइंट है सेकंड। अभी तो यहाँ पर बहुत अंधेरा होने वाला है थोड़ी देर में। अच्छा मूवी स्टार्ट हो चुकी है भाई उस टाइम पर। तो देते थे और भैया और चलो भैया के पास चलते हैं। तो मन्नू भैया बैठेंगे कहीं तो अपनी मर्जी चलाऊंगी नहीं परवड़ता तो रखो समोसा वापस। अंधेरा हो गया है भाई, अंधेरा अंधेरा सीट काम ले रहे गाइस। तो चेक करो भाई मूवी स्टार्ट हो चुकी है। सॉरी मैडम, बस हम लोग को आए कुछ 2 मिनट ही हुए हैं बट मूवी स्टार्ट हो चुकी है। चटनी का चार्ज मत लेना। तो यहाँ पर चल रहे गाइस हमारी मूवी। एंड मूवी थोड़ी देर में एंड होने वाली है। एंड उसके बाद जाएंगे हम लोग डोमिनोज में पिज़्ज़ा खाने, भैया एंड भाभी में। तो बस जल्दी मूवी खत्म होने का वेट कर रहा है तुम्हारा भाई, तो क्योंकि मेरे को लग रही है बहुत ज़्यादा भूख, इस वजह से मैं तुम्हारा भाई तो खाने जाने वाला है डोमिनोज में पिज़्ज़ा। ए भाई सिगरेट चलती है क्या। तो भाई ये देखो डर लगना स्टार्ट, ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो गाइस, ये चेक करो रोमांटिक मूवी है जिंदा। बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। क्या कहते हैं उसका, पेंटागन मॉल। चलो यार जल्दी चलो, भूख लग रही है इसलिए हम बढ़िया वाली। तो ये चेक करो भाभी डरेंगी। ओ भाई साहब इस बार तो भाभी ने सीधा रख दिया कदम। तो यहाँ पर मैं भी बैठ चुका हूँ। एंड हमें जाना है नीचे गाइस, वहाँ पे सामने साइड डोमिनोज है, हमें जाना है डोमिनोज में खाने के लिए क्योंकि भूखी भूखी लगी है बहुत तेज। एंड इस टाइम पर बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो चलो वो मिलते हैं।
तो उस टाइम पर हाथ में हेलमेट एंड चाबी डाल रखी है गाइस गले में, जैसे कोई लॉकेट हो। तो अभी पेंटागन मॉल के अंदर भाभी भैया तो एक साथ चल रहे हैं। एंड ये देख लो एक बार आप भी, ये भाभी भैया को तो मतलब पीछे मैं आ रहा हूँ नहीं आ रहा हूँ कोई मतलब ही नहीं है। गजब बेइज्जती है। बस अपना दोनों ने हाथ पकड़ रखा है, चल रहे हैं मज़े के साथ, और मैं पीछे पीछे घूम रहा हूँ। बस यहाँ ढूंढ रहे हैं गाइस भूख लगने की शॉप पर, कोई शॉप मिल जाए, भूख लगी है बहुत चुकी। एंड भाई तो जो मूवी थी ना यार वो बहुत अच्छी लगी, मतलब कि रियलिटी भी थी और बहुत ज़्यादा वो थी यार, लव स्टोरी मतलब इतनी खास थी ना स्टोरी के उसके अंदर, मतलब कि यार बहुत ज़्यादा सीरियसली सच में बहुत ज़्यादा मज़ा आया मूवी देख के आज की नए वाली यार। मतलब पहले हम दोनों मतलब काफ़ी बार मतलब मूवी देखने के लिए आए हैं। लो भाई घुस गए, देख लो कहाँ घुसी है भाई, ये लो भाई मेरी भाभी को देख लो कहाँ घुस गई मेरी भाभी। सूट दिखानी साड़ी दिखी नहीं, चल दी लेने। चलो भाई हम तो क्या करें, पीछे पीछे निकलते हैं। तो अब बर्गर खाने का इंतज़ार कर रहा है। तो भाभी क्या खाने के लिए आई है? क्या भाभी क्या खाने के लिए आए हो आप? कंट्रोल कंट्रोल। बताओ तो क्या हवा नहीं खाई जाती है, बर्गर खाया जाता है भाभी। तो गाइस भाभी बोल रही है मैं तो हवा खा के जिंदा हूँ। तो मन्नू भैया कहाँ पर है अभी, देखते हैं मन्नू भैया को भी आने तो कहीं को दिख रहे होंगे। तो मन्नू भैया तो गायब हो गए। हाँ गाइस वो कोने में खड़ा है, देखो बीच में दिखा होगा, देखो लड़कियों को बीच में, देखो साइड में वो रहा। तो यार यहाँ पे वो है, दिखाता हूँ देखो एक बार हो जाए तो गाइस सामने है वॉशरूम। एंड भाई वॉशरूम में तो लड़कियों ने था रखी था भाई। ये क्या है? एंड ये क्या है भाई, साइंस 9054। ये भगवान एक वॉशरूम में इतनी सारी लड़कियों ने कर रखा है हमला गाइस। अभी बेइज्जती करती मेरी, गजब बेइज्जती है। कुछ नहीं। देखो गाइस मेरे भाभी और भाई का प्यार। तो गाइस वहाँ पे एक वॉशरूम का खुल गया लड़कियों ने वहाँ पे, तो भाई साहब वहाँ पर ना वॉशरूम में लड़कियों ने भाई साहब हमला बोल रखा है पूरा। एक घुसी पहले, फिर दो घुसी, फिर तीन घुसी। फोटोशूट चल रहा है वहाँ पे पूरा फोटोशूट है तो चल रहा है एकदम कि पापा करो। तो वहीं पर मैं सामने कैमरा के दिख गया, एक फ़ोन ले लिया और सारी इधर घुस गई स्नैपचैट बनाने के लिए। तो देख लो क्या है जनरेशन है आज के टाइम की वजह से, सीरियसली यार इतनी करने में। एंड हमारे भाई तुम्हारे भाई का हेलमेट देखो, नाम दिखवा देखा है तुम्हारे भाई ने कार राइडर, कोई पट्टी नहीं भाभी क्या करूँ, इसको हेलमेट को लगाना पड़ता है गले। बहुत तेज हो रहा है। बिल्कुल मैं ना और ना कोई। तो चलो भाई, ओ भाई पीछे देखो भाई हमारे, ये देखो इन लड़कियों ने तारे का है हमला। मार दी स्माइल। ये देखो बर्गर। यार मैं द्वार से आ चुका हूँ एंड आज मेरी बहन का बर्थडे है। तो गाइस का हैप्पी बर्थडे है आज मेरी बहन का। चल भूख लग रही है यहाँ पेट में, कुछ नहीं खाया सुबह से। केक खा लूँगा। हैप्पी बर्थडे वो गाने रहता की जगह दो। है कितनी स्माइल पास हो रही है बर्थडे के नाम पे ना। कसी हाथ से ठा अपना देसी सही है। जा खाओ। ले इधर को देखियो, इधर को देखिए दोनों जने। तू पूरा केक पे मुंह मार दे, वो भी खा लेगा, चाट लेगा वो। गजब बेइज्जती है। मैम आप कितने साल के हो गए आज? 19 के पूरे हो गए, बालिक हो गए मतलब ब्याह लायक। नहीं अच्छा एंड केक कितने का पड़ा था आपको? 1 रुपये का। ये क्या है? ए सो को दिए जरा, सो लिए जरा केक।
तो भाई साहब आज बहन का बर्थडे यार, बहुत खुशी हो रही है यहाँ पर। आज पीछे का देखो डेकोरेशन कैसा लग रहा है यार। है ऐसे खाने को क्या क्या है? वो बना बोली है, ऑडियंस खराब हो जाएगी। हम लोगों ने यहाँ पे ऑर्डर दिया है, 10 मिनट हो चुके हैं। एंड यहाँ पे खाली भाई ने बस खाली सॉस रखी है, ये देखो खाली प्लेट खाती यार। इन्होंने एक पानी की बोतल दी, वो भी खाली हम पी चुके हैं, इतने गरीब थे हम बेचारे। एंड अभी का फाइनली गाइस पिज़्ज़ा आ चुका है। एक खिसका लिया पिज़्ज़ा। यार ये लड़की बहुत ज़्यादा हंस रही है, मजाक से हट के भाई। बहन नाम क्या है आपका? नैया। ओहो बता रही कैसी है? फ़ोन बाद में। भगवान यार ये क्या है। तो गाइस देखो कितना प्यारा पिज़्ज़ा है हमारे लिए। एंड हम इसको हम खाने चलते हैं एंड हम लोग खा के मिलते हैं। चलो जल्दी जल्दी गाइस, आप लोगों से फिर दोबारा। तो यार हम लोग बाइक ले आए फाइनली गाइस। जैसा कि आप लोग जानते हो, हम लोग पहले वहाँ पे बाइक लेके आए, फिर हम लोगों ने मूवी वगैरह देखी वहाँ पर। एंड वहाँ पर पूरा खाया पिया। तो अब हम लोग बाइक को जल्दी जल्दी रैप करवाने वाले हैं यार। तो उसका ही बहुत जल्दी ब्लॉग आने वाला है आप लोगों को भाई को यार, जो मतलब हम लोग बाइक रैप करवाएंगे जल्दी जल्दी अपनी। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने मम्मी पापा का ध्यान रखिए। और जल्दी ही हम लोग रैप करवाने वाले हैं, वो भी आपको जल्दी दिखाएंगे यार। ओके गाइस, मिलते हैं चलो नेक्स्ट ब्लॉग में।